हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश की वजह से दिल्ली में नदी का जलस्तर बढ़ने लगा है। मंगलवार को यमुना का जलस्तर खतरे के निशान से 205.35 मीटर तक पहुंच गया था। हालांकि बुधवार को यमुना का जलस्तर सुबह 7 बजे खतरे के निशान के नीचे पहुंच गया है, लेकिन खतरा अभी भी मंडरा रहा है। वहीं हिमाचल में भारी बारिश की वजह से करीब 53 लोगों की मौत हो चुकी है, लेकिन कुदरत की तबाही का मंजर लगातार जारी है। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड से जो भी तस्वीरें आ रही है वो हर किसी को डरा रही है।